बहुत समय पहले की बात है। एक सुंदर घना जंगल था, जहाँ हर सुबह सूरज की किरणों के साथ पक्षियों की चहचहाहट सुनाई देती थी। हर ओर हरियाली, ताजगी और एक शांत सी मिठास फैली हुई थी। इसी जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा पेड़ था और उस पर रहते थे दो खास पक्षी, काला कौवा और सुरीली कोयल। कौवा बहुत शोर करता था। वो दिन भर कांव कांव करता, गुस्से में बोलता और किसी से ठीक से बात भी नहीं करता। हटो हटो, मुझे गाने दो, कांव कांव कांव। दूसरी ओर कोयल थी बहुत शांत और प्यारी। उसकी मीठी आवाज सुनकर जंगल के जानवर मुस्कुराने लगते थे। हर सुबह कोयल की आवाज से जंगल की सुबह सजती थी। छोटे खरगोश, तोता, हिरन और हाथी तक उसकी आवाज सुनने बैठ जाते। तोता, अरे इस कोयल की आवाज तो दिल को छू जाती है। कौवा को यह सब अच्छा नहीं लगता था। उसे लगता था, मैं सबसे जोर से गा सकता हूँ तो सबसे अच्छा भी मैं ही हूँ। एक दिन जंगल में आया राजा शेर। सुनो जंगलवासियों, कल हम गायन प्रतियोगिता रखेंगे। जो पक्षी सबसे मधुर गाएगा वो बनेगा जंगल का संगीत गुरु। सुनते ही कौवा खुशी से उछल पड़ा। कौवा, हाँ हाँ, अब सबको पता चलेगा कि असली गायक कौन है। कोयल बस मुस्कुराई। कोयल, मैं पूरी कोशिश करूंगी। कौवा पूरी रात कांव कांव करता रहा। सोचता रहा कि जितना तेज गाएगा उतना जीत के करीब होगा। अगले दिन मैदान सजा। चारों ओर जानवर बैठे थे। सब बहुत उत्साहित थे। पहली बारी थी कौवा की। है, कांव कांव कांव, मैं सबसे अच्छा हूँ। सभी जानवर चौंक गए। हिरन ने कान बंद कर लिए। बंदर बोला, ये तो शोर है, संगीत नहीं। अब बारी थी कोयल की। वो धीरे धीरे मंच पर आई, आंखें बंद की और गाने लगी। पूरा जंगल शांत हो गया, सिर्फ हवा और कोयल की तान। जैसे समय थम गया हो। राजा शेर ने आंखें खोली, मुस्कुराए और बोले, कोयल, तुम्हारी आवाज में जादू है। तुम बनती हो इस जंगल की संगीत गुरु। तालियां बजने लगीं। जानवर खुश होकर नाचने लगे। कौवा धीरे धीरे नीचे आया। शर्म से उसकी आंखें झुकी थी। कौवा, अब मुझे समझ आया, सिर्फ जोर से बोलना कोई खासियत नहीं होती। असली ताकत होती है मीठा और सच्चा बोलना। कोयल मुस्कुराई और बोली, कोयल, कोई बात नहीं कौवा भाई, अब हम साथ गाएंगे। मैं सुर लाऊंगी, तुम साथ निभाना। और उस दिन से कौवा और कोयल अच्छे दोस्त बन गए। अब वो हर सुबह मिलकर गाते थे। तो बच्चों, इस कहानी से हमने क्या सीखा? मीठी बोली, नम्रता और सच्चाई, ये सबसे बड़ी ताकत होती है। और घमंड से नहीं, प्यार से ही सच्ची जीत मिलती है।